नमस्कार, हेलो एंड अ वेरी वॉर्म वेलकम टू सीआईईटी एनसीईआरटीज लाइव फोन इन इंटरैक्टिव प्रोग्राम। आई एम तन्वी खुराना एंड दिस इज अ मैथ्स क्लास फॉर ऑल द स्टूडेंट्स हु आर स्टार्टिंग इन क्लास 9th। वी आर हियर विद द टॉपिक क्वाड्रिलेटरल्स एंड दिस इज द थर्ड पार्ट ऑफ द सेम टॉपिक। इफ यू हैव नॉट सीन द फर्स्ट एंड द सेकेंड पार्ट, आई वुड रिक्वेस्ट यू टू प्लीज गो टू आर यूट्यूब चैनल दैट इज एनसीईआरटी ऑफिशियल एंड वॉच द फर्स्ट एंड द सेकेंड पार्ट एज वेल, बिकॉज ऑल दीज थ्री पार्ट्स आर इंटर रिलेटेड टू ईच अदर। And we are here so that you can connect with us, you can ask your questions, you can raise any question, any doubt that you have in mind regarding quadrilaterals. Let me please tell you that if you want to call us, the number would be 8800440559. At this moment, you're watching us on eVidya channel number 9, and if you want to email us, the email ID would be dth.class9@ciet.nic.in. Let me please introduce you to the guest for today. We have with us Ms. Beena Prakash. Ma'am, a very warm welcome to you. Thank you, Tanviji. Thank and you. Good afternoon to all my learners. Good afternoon to you too, ma'am. Ma'am is a senior PGT in mathematics from Campion School, Bhopal. So let's begin this conversation, and because this is the third part, I know that ma'am would be explaining what exactly we did in the first and the second part as well. But here, because we are dealing with quadrilaterals, there are a lot of questions that we need to solve. So I would request ma'am to please begin this class and let the chapter begin, ma'am. Sure. Tanvi ji, we actually discussed in the first chapter definition of a quadrilateral, and then in quadrilateral, that is a four-sided closed figure, we can have different situations. Situations are where one pair of opposite sides are parallel, then that is known as trapezoid. Then if both the pairs are parallel, we have it as parallelogram. Then in parallelogram, if both the pairs of opposite sides, that is you have the diagonals equal, then it's a rectangle. Each angle of a parallelogram is equal, it's a rectangle. All sides of a rectangle are equal, then it is known as a square. And if all sides of a parallelogram are equal, then it is known as rhombus. So we discussed all these definitions through different figures. Now in that, we have also discussed certain properties of parallelogram. Like the parallelogram says that the diagonals, they will always bisect each other. So if any quadrilateral has diagonals bisecting each other, then that quadrilateral becomes a parallelogram. Likewise, we discussed about certain properties of rectangle also. Rectangle, we saw that each angles are 90 degree and the diagonals are also equal. So we discussed on certain properties. Now through these two questions, the question that I'll be discussing from the exercises, we'll again be revisiting those topics, those conditions. Okay? So now I'll start with this question. Like here the question says two parallel lines L and M are intersected by a transversal P. Show that is, there are two parallel lines. Let's make two parallel lines. Suppose these are two parallel lines and they are intersected by a transversal. This is known as a transversal. So do you see that here? Look at this figure. We find that it is seen here. See, we see that here. Dekho, this PQ is parallel to SR. Right. We have PQ parallel to SR. And this line is a transversal. This line AC, if you look at this line, this is a transversal. So if that's the same situation, and then you have to prove that, show that the quadrilateral formed by the bisectors of interior angles. Interior angles means this is one interior angle. PAC. PAC is one interior angle. Angle PAC is one interior angle, is and QAC is another interior angle, ACS is another interior angle, ACR are, these are the four interior angles. This angle, they are all interior angles. Now what is said is, if you suppose bisect these interior angles, like PAC is bisected by this ray AB. That means we are dividing this angle into two equal parts. So this angle is equal to this angle. So let me name this as A. So A is equal to 1. Likewise, we find that BC is another bisector of this angle SCA. Fine. And CD is the third bisector of angle ACR. So we find that these bisectors, they form a quadrilateral. Dekho, ye ek quadrilateral ban gaya ki nahi? It is making a closed figure. It's a quadrilateral. So question ye hai ki, you have to prove that it is going to be a rectangle.
ये है क्वेश्चन, रेक्टेंगल। अब रेक्टेंगल के क्या है प्रॉपर्टी? रेक्टेंगल में हमने क्या देखा था? इट इज अ पैरेललोग्राम। सबसे पहले आप हमें ये प्रूव करना है कि ये पैरेललोग्राम है, दैट इज ये क्वाड्रिलैटरल एक पैरेललोग्राम बनेगा। तो कैसे प्रूव करेंगे? आप देखो, व्हाट आई हैव रिटन, पी क्यू इज पैरेलल टू आर इज गिवन है, ये दैट्स गिवन टू अस, एंड पी ए सी इज इक्वल टू आर सी ए, बिकॉज दे फॉर्म अ पेयर ऑफ ऑल्टरनेट एंगल्स। ठीक है, दे आर पैरेलल लाइन। ये जो ट्रांसवर्सल है, ये प्रॉपर्टी ज्योमेट्री में हमने पढ़ा कि इफ टू लाइन्स आर पैरेलल एंड देर इज अ ट्रांसवर्सल, देन वी गेट सर्टन एंगल्स। उनमें से एक एंगल ये है, दिस एंगल इज इक्वल टू दिस एंगल, दे फॉर्म ऑल्टरनेट एंगल एंड दे बी इक्वल बिकॉज द टू लाइन्स आर पैरेलल। तो हमें ये सब इंफॉर्मेशन ढूंढ के हमें ये बताना है कि ए बी सी डी विल बी अ पैरेललोग्राम। दैट इज ए बी पैरेलल टू सी डी, बी सी पैरेलल टू ए डी, या ए बी इक्वल टू सी डी एंड बी सी इक्वल टू ए डी। वी हैव सो मेनी वेज टू प्रूव दैट ए क्वाड्रिलैटरल इज अ पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम में कैसे कैसे प्रूव किया हमने? क्वाड्रिलैटरल का अगर ऑपोजिट साइड्स, बोथ द पेयर ऑफ ऑपोजिट साइड्स आर पैरेलल, इट्स अ पैरेललोग्राम। बोथ द पेयर्स ऑफ ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल, इट्स अ पैरेललोग्राम। तो हमें क्या इंफॉर्मेशन यहाँ से ढूंढना है, ये अपने को देखना है। लाइक यू हैव दिस इंफॉर्मेशन, पी क्यू इज पैरेलल टू आर सी। तो हमारे पास पी ए सी, दैट्स व्हाट आई सेड, पी ए सी, ये सी है पॉइंट, ये एंगल विल बी इक्वल टू एंगल दिस बिकॉज दे फॉर्म अ पेयर ऑफ ऑल्टरनेट एंगल्स। ठीक है, तो पी ए सी इज इक्वल टू आर सी ए बिकॉज दे फॉर्म, बिकॉज पी क्यू इज पैरेलल टू एस आर एंड दे फॉर्म अ पेयर ऑफ ऑल्टरनेट एंगल्स। अब इससे हमें ये रिलेशन ले आना, वन एंड थ्री आर इक्वल, वन एंड थ्री आर इक्वल। वन का पी ए सी से क्या कनेक्शन है? वन का पी ए सी से कनेक्शन ये है कि वन इज एक्चुअली हाफ ऑफ एंगल पी ए सी। तो अगर एंगल पी ए सी आर सी ए के बराबर है तो दोनों का हाफ भी एक दूसरे के इक्वल होंगे। तो एंगल पी ए सी का आधा जो है वो मैं वन से लिखना चाह रही हूं, एंड एंगल ए सी आर, आर सी ए आर, ए जो भी बोले उसका आधा मैं ये थ्री से लिखना चाह रही हूं। तो व्हेन आई राइट इट दिस वे, आई फाइंड दैट एंगल वन एंड थ्री आर ऑल इक्वल। दैट्स द रिजल्ट दैट वी गेट फ्रॉम हियर। तो वन एंड थ्री इक्वल हो जाएगा, वन थ्री इक्वल है। अब आप इसको ध्यान से देखिए, वन थ्री इज फॉर्म बाय दिस ए बी सी। देखिए, दिस इज पॉइंट सी, दिस इज पॉइंट डी, दिस इज पॉइंट ए, दिस इज पॉइंट बी। अब देखिए इसमें वी से दैट दिस एंगल एंड दीज टू एंगल्स आर इक्वल। इफ दे आर इक्वल, ध्यान से देखिए, ये एक पेयर ऑफ ऑल्टरनेट एंगल्स है, ये इक्वल हो है, तो देन इट सेज दैट, ये हमने लास्ट पार्ट पढ़ा है ज्योमेट्री में, कि देन द टू लाइंस ए बी एंड सी डी विल बी पैरेलल। तो हमें ये रिलेशन मिला, ए बी बी पैरेलल। एग्जैक्टली द सेम थिंग हम वही करेंगे दूसरे साइड के लिए, एंड वी गेट रिलेशन दैट इज टू एंड फोर विल ऑल्सो बी इक्वल। तो टू फोर इक्वल हुआ तो ए डी पैरेलल टू सी बी हो गया। तो अब हमारे पास क्या रिजल्ट आया? दोनों पेयर्स, दैट इज ए बी एंड सी डी आर पैरेलल, ए बी एंड सी डी आर पैरेलल, ऑल्सो बी सी एंड ए डी आर पैरेलल। सो इफ बोथ द पेयर्स आर पैरेलल, हो गया ना पैरेललोग्राम। तो हमारे पास ये इंफॉर्मेशन है कि ए बी सी डी इज अ पैरेललोग्राम। अब ये पार्ट हुआ, इस क्वेश्चन का आधा पार्ट हुआ, हमें इसे आगे लेके जाना है। यू हैव टू गो फर्दर एंड प्रूव दैट इट इज गोइंग टू बी अ रेक्टेंगल। टू सिर्फ पैरेललोग्राम से काम नहीं चलेगा, हमें रेक्टेंगल चाहिए। तो रेक्टेंगल के लिए हमें क्या एक्सप्रेशन क्या चाहिए अपने को? अगर पैरेललोग्राम रेक्टेंगल होना है तो उसके एक एंगल को भी अगर आप 90 डिग्री प्रूव करेंगे तो चारों एंगल इक्वल हो जाते, क्योंकि अगेन रिमाइंडिंग यू, एंड ऑपोजिट एंगल्स ऑफ अ पैरेललोग्राम आर इक्वल, ऑपोजिट एंगल्स ऑफ अ पैरेललोग्राम आर इक्वल। तो अगर एक एंगल आपके पास अगर 90 है, अगर आपने कहीं से भी प्रूव कर लिया कि ये एंगल 90 है, कैन यू सी इट कन्वी, ये अगर आपने 90 डिग्री प्रूव कर लिया तो ऑटोमेटिकली ये वाला एंगल भी 90 हो जाएगा, राइट तो ये दोनों पेयर तो 90 हो ही गया। हाँ जी। अब एक और रिलेशन है कि ये दोनों साइड एक दूसरे के पैरेलल है तो ये दोनों का सम मिला के भी 90 होगा, दैट मीन्स ये भी 90 हो गया। तो इससे क्या, ऑल एंगल्स विल बी 90। तो वी आर जस्ट लुकिंग फॉर वन पर्टिकुलर एंगल विच विल मेक गिव अस 90 डिग्री। अब आप ये रिलेशन देखिए, पी ए सी, पी ए सी एंड ए सी एस और सी ए क्यू, मैंने ये दोनों पेयर लिया है। ये देखिए, ये पेयर, ये एक पेयर है, दिस इज वन पेयर एंड दिस इज अनदर पेयर। वॉट इज दिस पेयर?
it is giving us the straight line PAQ. That means ये दो pair of angles जो है एक linear pair, linear pair means दोनों को add करके 180 degree आता है. तो दोनों को add कर दिया हमने 180 degree लिया है. जब दोनों को add करके 180 degree लाया है तो obviously इसका next result हम लिख सकते हैं कि दोनों का half 90 will be half of the other side. तो half of PAC हमने लिखा है 1 and CAQ का half 4 लिखा है. तो 1 plus 4 is also 4, 1 plus 4 comes out to be 90. 1 plus 4 कौन सा angle हुआ है? This full angle. Which angle? That is A, ये वाला जो angle है. We find that angle BAD is 90 degree. So that means in this parallelogram हमारे पास एक angle मिल गया उसका 90 degree. So obviously all angles will be equal. So when all angles are equal, it will be a rectangle. So this is how we need to attempt a question. ठीक है? Okay. Now we move to the next question. Next question ये है, you have to show that the bisectors you have are bisectors of angles of a parallelogram. अब ये दूसरा question, bisectors of angles of a parallelogram form a rectangle. Similar to, it looks like similar to the previous, but थोड़ा सा इसमें difference है. हमारे पास एक parallelogram है already, ABCD parallelogram दिख रहा है. इसके आप bisectors देखिए. इसके bisectors मतलब हर angle के bisector. Angle A का bisector AX हुआ. AX, BU is a bisector of angle B, CY and DT. They are the bisectors of these angles. अब देखिए एक-एक bisectors को आप देखिए. ये एक bisector हुआ. This is another bisector. This is the third bisector. ये fourth bisector. Isn't it enclosing a region? एक region enclose कर रहा है कि नहीं? हाँ जी. ये एक region enclose कर रहा है. Now what is this region? This is looking like a quadrilateral. देखो चार sides है PQ, QR, RS, PS. ये quadrilateral. But ये बोल रहे हैं कि ये quadrilateral सिर्फ नहीं है. ये एक particular quadrilateral. अब वो कौन सा quadrilateral है? वो एक rectangle है. तो आपको फिर से कहां से स्टार्ट करना है? सबसे पहले तो आपको ये बताना है कि ये जो पैरेलल ये क्वाड्रिलेटरल जो बना है PQRS ये एक पैरेललोग्राम है. PQRS ये एक पैरेललोग्राम है. फिर से हम वही टास्क शुरू करेंगे. कैसे किया है यहां देखिए. एंगल ए इज इक्वल टू एंगल सी. ऑपोजिट एंगल्स ऑफ अ पैरेललोग्राम आर इक्वल. सो दीस आर द थिंग्स दैट वी स्टडीड इन द प्रीवियस टू क्लासेस. हर चीजें जो मैं बताऊंगी वो आपको रिमाइंड करूंगी. ये हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि opposite angles of a parallelogram are equal. तो इससे क्या होगा कि we have angle A is equal to angle C. अब angle A equal to angle C है तो उसका आधा भी दोनों तरफ equal ही रहेगा. And the half of it I have taken this as angle 3. और इसमें मैंने angle 5 लिया है. इसमें angle 5 लिया है. ठीक है? ये angle 5 है. So half of it that means अब now we have this angle 3 is equal to angle 5. Fine? Now angle 3 is equal to angle 5. अब आप देखो ध्यान से एक result. 3 and 4, they are forming. देखो interior angle, ये दोनों parallel है ना ये side. हाँ जी. AD है ये. This is AD and XC यहाँ है. कोई बात नहीं यहाँ है. But XC जो है BC का extension है. तो parallel में तो कोई change आएगा ही नहीं. अब ये A X join कर दिया तो ये जो दो pairs मिल रहे हैं हमारे पास, ये दो pairs of angle मिल रहे हैं, they are interior angles formed by these two pair parallel lines. तो the sum of these two will be 180 degree. That is 3 and 4 का sum 180 degree होगा. 3 and 4 का sum 180 degree है. अब 3 जो 5 के बराबर है तो 5 and 4 का sum 180 हो गया कि नहीं? 5 and 4 का sum 180 हो गया. The moment you have this, that is again ये line है, ये एक line है, ये ट्रांसवर्सल है एंड वी हैव दिस मेजर एज 4 एंड दिस मेजर एज 5. ये दोनों का सम 180 बता रहा है. तो दैट मींस इसका उल्टा, इस वाले रिलेशन का उल्टा, दैट मींस दीज टू लाइंस विल बी पैरेलल. इससे हमारे पास मिल जाएगा AX पैरेलल टू CY. लाइक वी प्रूव्ड AX पैरेलल टू CY, वैसे ही हम BU पैरेलल टू DT ले लेंगे. सो ये क्या मिल रहा है? दे आर ऑल ऑपोजिट साइड्स ऑफ दिस क्वाड्रिलेटरल. सो हमारे पास फाइनली ये रिजल्ट आ रहा है कि PQ एंड RS दे आर पैरेलल एंड QR and PS they are parallel. So हमारा ये बन गया एक parallelogram. PQRS is now a parallelogram. So अब second part क्या अपना कि हमें ये prove करना है कि it's a rectangle. Again rectangle कैसे prove करेंगे? We have to have the sum of each angle. जो हमारे पास angle है उसका sum 180 degree, 90 degree होना चाहिए. अब जरा ध्यान से देखिए. Again we go back to the same thing. That is
दिस एंगल, जैसे लिखा मैंने ए बी सी प्लस एंगल बी ए डी, ये एंगल और दिस एंगल ए बी सी और बी ए डी, ये दोनों मिला के दे आर फॉर्म फ्रॉम दिस ए डी, दिस इज वन साइड और ये एक साइड है, दिस इज बी एंड सी, सो दे फॉर्म अ इंटीरियर एंगल, फॉर्म अ पेयर ऑफ इंटीरियर एंगल. हमारे पास एक इंफॉर्मेशन है कि बी ए डी इज पैरेलल टू बी सी, इन ए डी पैरेलल टू बी सी, तो द सम ऑफ दिस टू विल बी 180 डिग्री. तो दैट इज व्हाट आई हैव रिटन, सम ऑफ दिस 180 डिग्री हो गया, तो इसका मतलब उसका आधा भी ट्रू रहेगा रिलेशन, इसका आधा अगेन हाफ ऑफ एंगल ए जो मैंने 1 लिखा है एंड हाफ ऑफ एंगल बी मैंने 2 लिखा है, इट कम्स आउट टू बी 90. सो द थर्ड एंगल जो है, तीसरा एंगल, जो थर्ड एंगल ऑफ अ क्वाड्रिलैटरल ट्राइंगल, सॉरी इट्स अ ट्राइंगल, द थर्ड एंगल ऑफ अ ट्राइंगल ऑब्वियसली हैज टू बी 90 डिग्री. ये जो मेजर ऑफ एंगल क्यू है वो 90 डिग्री होगा. अब क्यू और एक्स को कनेक्ट करिए, क्यू एंड एक्स दे फॉर्म अ पेयर ऑफ वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, ये दोनों वर्टिकली ऑपोजिट एंगल है, एक साइड क्यू है एक साइड एक्स है, सो ये दोनों स्ट्रेट लाइन को इंटरसेक्ट करता है ये पॉइंट क्यू पे, एंड देयरफॉर द एंगल्स फॉर्म विल बी इक्वल. So, इसका मेजर अगर 90 डिग्री है तो एक्स का भी मेजर 90 डिग्री है. सो आ गया ना पी क्यू आर एस एक रेक्टेंगल, बिकॉज एक पैरेललोग्राम का एक साइड इज नाउ 90 डिग्री, वन एंगल इज 90 डिग्री. ठीक है, सो नाउ वी मूव ऑन टू द एक्सरसाइज. सो दीज आर ऑल क्वेश्चन फ्रॉम द टेक्स्ट बुक ओनली, सॉल्व एग्जाम्पल्स, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, क्योंकि ये क्वेश्चन करने से ही हमें क्लैरिटी होगा क्वाड्रिलैटरल का. ओके मैम, आई हैव अ क्वेरी हियर. सो फॉर द स्टूडेंट्स, अगर उनके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उन्हें एक क्वेश्चन सॉल्व करने में कितनी देर लगानी चाहिए ताकि उनका टाइम वेस्ट ना हो? हाँ देखिए, एक्चुअली क्या है, अभी 9th ऑनवर्ड्स हमारे पास क्वेश्चन पेपर का जो पैटर्न है, देयर आर सर्टेन क्वेश्चंस व्हिच आर नोन एज एमसीक्यू, दैट इज 1 मार्क क्वेश्चन, और कुछ क्वेश्चंस 2 मार्क्स के रहते हैं, कुछ 3 के एंड देन 5 मार्क के रहते हैं. तो ये 2 और 3 डिपेंडिंग अपॉन द क्वेश्चन, लाइक पिछला वाला क्वेश्चन जो है इट इज नॉट लेस देन 3 मार्क क्वेश्चन, क्योंकि इसमें हमें दो पार्ट करना है. एक तो सबसे पहले आपको प्रूव करना पी क्यू आर एस इज अ पैरेललोग्राम, उसके बाद उसके आगे हमें एक लाइन में ये आंसर आता है. तो हमें ये 3 मार्क्स से कम मिलेगा नहीं. 3 मार्क्स मीन्स मिनिमम 6 मिनट्स लगेगा अटेम्प्ट करने के लिए, दैट इज टेक्निकली एंड. बट बच्चों अगर आपको ये प्रॉपर्टीज याद रहेगा तो यू जस्ट नीड टू वर्कआउट इट, यू विल नॉट टेक मोर देन 5 मिनट्स. ठीक है, दैट इज पॉसिबल ओनली व्हेन प्रॉपर्टीज आर थरो. ओके, तो आपको एक एक स्टेप्स उठाना आना चाहिए जी. एंड फॉर अ 5 मार्क क्वेश्चन, यस, फॉर अ 5 मार्क क्वेश्चन, 5 मार्क क्वेश्चन के लिए भी यू हैव 8 to 9 मिनट्स. ओके, एवरी क्वेश्चन हैज इट्स ओन वेटेज एज वेल एज टाइम अलॉटेड. Okay. Both things should go together. It is not just that some 5 mark questions are direct questions where you require to apply a formula, work out, computation. That's known as computation questions. So, agar aap working part mein, matlab question paper banane wala ko dhyan rakhna hai ki aap computation question de rahe hai ki computation with conceptual question de rahe hai. तो वो दोनों के लिए 9 मिनट्स रहता है, अदरवाइज कंप्यूटेशन के लिए 6-7 to 8 मिनट्स इज एनफ फॉर अ 5 मार्क. क्योंकि कोई फॉर्मूला है उसमें आप वैल्यूज डालोगे, उसको कंप्यूट करोगे, इवैल्यूएट करते जाओगे, तो वैल्यूज को आगे लेके जाते जाएंगे, नंबर जो आते रहेंगे उसको सॉल्व करते जाएंगे. सो दैट ये ज्योमेट्री क्वेश्चन यूजली 5 मार्क्स आता है जब इसमें एक थ्योरम देते हैं और उससे एक अटैच क्वेश्चन रहता है. थ्योरम का रहता है यूजली 3 to 4 मार्क्स और एक अटैच क्वेश्चन विच इज रिलेटेड टू इट. आपको इमीडिएटली जो थ्योरम में आपने देखा पढ़ा वो यूज करके आप एक लाइन में आंसर लिख सकते हैं. तो थ्योरम तो आपको यूजुअली बाय हार्ट ही करना पड़ता है क्योंकि थ्योरम एज सच हमें लिखना होता है. तो इट विल नॉट टेक मोर देन 4 to 5 मिनट्स. तो जो टेल पार्ट होता है, दैट्स नोन एज अ टेल पार्ट ऑफ एवरी क्वेश्चन. तो 5 मार्क क्वेश्चन में 4 मार्क क्वेश्चन डायरेक्ट थ्योरम या 3 मार्क क्वेश्चन डायरेक्ट मिले, तो 2 मार्क्स का जो टेल रहता है दैट इज एप्लीकेशन ऑफ व्हाट थ्योरम यू हैव रिटन. तो उसके लिए यू विल रिक्वायर सर्टेन टाइम टू अंडरस्टैंड कौन से वे से हम वो प्रॉपर्टी यूज करके हम उसका सोल्यूशन ला सकते हैं. दैट इज द थिंग फॉर विच यू रिक्वायर लिटिल टाइम. इसलिए मैंने बोला 9 मिनट, तो 4-5 मिनट्स में तो आप थियोरम लिख लोगे, बाकी 2 मिनट लगेगा सोचने में, 1 to 2 मिनट, नॉट मोर देन दैट यू विल रिक्वायर फॉर कंप्यूटेशन. उससे ज्यादा लगता नहीं है टाइम. ठीक है, तो दैट इज पॉसिबल ओनली वेन ऑल द प्रॉपर्टीज. इसलिए मैं हर क्वेश्चन के साथ प्रॉपर्टीज आप लोगों को बता रही हूँ. जैसे इस क्वेश्चन में दिया है डायगनल्स ऑफ ए पैरेललोग्राम आर इक्वल,
तो एक पैरेललोग्राम का अगर डायगनल इक्वल है देन देन दैट पैरेललोग्राम इज अ रेक्टेंगल. तो अभी आपको कोई क्वेश्चन रिलेटेड टू रेक्टेंगल से आता है तो आपको यह ध्यान रखना है कि आप उसमें क्या क्या इंफॉर्मेशन ले सकते हैं. जैसे अभी अभी तक हमने क्या किया था कि हमने एक पैरेललोग्राम का एक एंगल 90 डिग्री लेकर आए थे. तो अगर हम एक पैरेललोग्राम में एक एंगल 90 डिग्री ला देते हैं तो देन दैट बिकम्स अ रेक्टेंगल. तो दैट इज वन वे. अब ये दूसरा चीज है आपको कि दैट इज अगर आपने प्रूव कर लिया कि वो पैरेललोग्राम के डायगनल्स इक्वल है, कहीं से भी आपने प्रूव कर लिया, दैट इज यू आर एबल टू प्रूव इट कि द डायगनल्स आर इक्वल, देन दैट पैरेललोग्राम विल ऑलवेज बी अ रेक्टेंगल. सो दिस इज द थिंग दैट दैट अब कैसे रेक्टेंगल प्रूव करेंगे. देखिए अब वी हैव दिस विद दिस कंडीशन दैट इज ए सी इज इक्वल टू बी डी, दैट डायगनल्स आर इक्वल. चलो लेट्स टेक अप द क्वेश्चन. ए सी एंड बी डी आर गिवन इक्वल. अभी क्या प्रूफ करना है कि मेजर ऑफ ईच एंगल 90 डिग्री आ जाना चाहिए, तभी तो रेक्टेंगल बोलेंगे ना. मेजर ऑफ ईच एंगल 90 डिग्री आना चाहिए, ठीक है. तो सबसे पहले अगर आप ध्यान से देखेंगे कि यू विल फाइंड दैट ए सी बी डी आर गिवन इक्वल एंड यू हैव इट एज अ पैरेललोग्राम, सो इट इज समथिंग रिलेटेड टू सम ट्राइंगल. सो आप ध्यान से देखेंगे तो यू विल फाइंड दैट देयर इज अ हिडन ट्राइंगल इन इट एंड देयर इज अनदर ट्राइंगल इन इट. So if you can relate these two triangles in terms of congruence, so equality आ जाएगा क्योंकि congruence में equality आता है. So how is that? देखिए ए बी सी एंड डी सी बी. ए बी सी एक ट्राइंगल है, डी सी बी दूसरा ट्राइंगल है. अब इसमें क्या इक्वल लेकर आ रहे, congruence कैसे प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं हम. देखो यहाँ पे ए बी इज इक्वल टू सी डी, ए बी साइड इज इक्वल टू डी सी. वाई इज इट इक्वल? Again, property of parallelogram. Opposite sides of a parallelogram are equal. तो उसको यूज करते हुए हमने ये स्टेटमेंट लिख लिया. और दूसरा स्टेटमेंट ये लिखा है कि बी सी एंड बी सी, दैट इज बी सी इज ट्राइंगल का, सी बी इज ट्राइंगल, कॉमन है. तो ये तो कॉमन हो गया, तो ये दोनों ट्राइंगल में मिल गया अपने को. थर्ड इज ए सी इज इक्वल टू बी डी, वो तो थर्ड साइड दिया ही है उन्होंने कि ए सी एंड बी डी दे आर इक्वल. सो हमें क्या मिल रहा है कि ट्राइंगल ए बी सी एंड सी डी बी सी डी के बीच में एक रिलेशन मिल रहा है एंड दैट रिलेशन इज नोन एज कॉन्ग्रुएंस. ये हमने कॉन्ग्रुएंस वाला चैप्टर से पढ़ा था. सो वी हैव गॉट दैट द ट्रायंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट. सो द ट्रायंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट बाय एसएसएस. थ्री साइड्स हैव बीन टेकन टू प्रूव द कॉन्ग्रुएंसी. तो एसएसएस से ट्रायंगल तो कॉन्ग्रुएंट हो गया. सो नाउ हाउ डू वी कम टू दिस कंक्लूजन. आप देखो ध्यान से, इफ द ट्रायंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट ऑल एलिमेंट्स ऑफ द ट्रायंगल्स विल बी इक्वल. एलिमेंट्स मींस साइड्स एंड एंगल्स. आपके दो ट्रायंगल्स में तीन एंगल्स होते हैं और तीन साइड्स होते हैं. तीन साइड्स तो हमने ले लिया यहाँ पे. नाउ यू कैन हैव थ्री एंगल्स इक्वल. तो कौन कौन से एंगल्स इक्वल होते हैं, तो यू विल हैव टू फ्रेम इट. आपको इसमें से लेना पड़ेगा कैसे. हाउ डू वी टेक अप? टेक अप इन द ऑर्डर, दैट इज आपने इस ऑर्डर में लिया ए बी सी, यहां भी आप वो ऑर्डर से लेंगे डी सी बी. तो ए बी सी फॉर्म्स दिस एंगल एंड डी सी बी फॉर्म्स दिस एंगल. सो वी फाइंड दैट ये दोनों एंगल भी इक्वल हो जाते हैं. दे फॉर्म, they are equal because of the corresponding parts of congruent triangles. ठीक है, अब इसको आगे कैसे यूज करें. ये दोनों साइड्स पैरेलल भी है ना, इट्स अ पैरेललोग्राम. तो ये दोनों साइड्स पैरेलल होने के कारण अभी हमने कई दो तीन क्वेश्चंस किए, दोनों इंटीरियर एंगल्स का सम क्या होगा, दे फॉर्म अ 90 डिग्री. अभी हमने बोला कि बी और सी इक्वल है, दैट मींस आई कैन राइट सी एज बी. तो दो टाइम, टू टाइम्स बी हो गया 180. सो व्हाट वी फाइंड इज एंगल बी कम्स आउट टू बी 90 डिग्री. हो गया ना काम अपना. That is, we are able to get one angle 90 degree. Hence, this quadrilateral becomes a rectangle. Okay. So, that means, अब आपको ये प्रूव करने की जरूरत नहीं है कि एक एंगल 90 डिग्री ले आओ पैरेललोग्राम का. आपको इट इज सफिशियंट टू हैव द डायगनल्स इक्वालिटी. राइट, आप डायगनल इक्वल कर देंगे तो हमारे पास रेक्टेंगल बन जाएगा. हाँ जी, राइट मैम. एक एक, हाँ जी मैम, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आप बच्चों को होमवर्क देना चाहेंगी? ठीक है, एक बार ये क्वेश्चन ट्राई करके देख लीजिए. टेक्स्ट बुक का है, एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन है. दे आर ऑल डायरेक्टली रिलेटेड टू वॉट एवर वी हैव डिस्कस. जो भी प्रॉपर्टीज हमने पैरेललोग्राम या रेक्टेंगल या स्क्वायर के किया है उसी से रिलेटेड है. लाइक ए क्विक रिवीजन, एक जल्दी से मैं कर लेती हूँ. मैम वी डू नॉट हैव टाइम. मैम वी डू नॉट हैव टाइम. आई एम श्योर आपने इतना अच्छा से एक्सप्लेन किए हैं सारी प्रॉपर्टीज, स्टूडेंट्स विल बी एबल टू डू दिस क्वेश्चन फॉर श्योर ऑन देयर ओन. थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस. एंड दिस वॉज अ क्लियर कॉन्सेप्ट ऑफ क्वाड्रिलेटरल्स. हमने यहाँ पे बहुत सारे मैम ने क्वेश्चन भी सॉल्व किए एंड आई एम श्योर स्टूडेंट्स हैव गॉट द आइडिया दैट हाउ टू सॉल्व दीज क्वेश्चन. थैंक यू सो मच मैम फॉर बींग विद अस टुडे. थैंक यू.
थैंक यू टू ऑल द स्टूडेंट्स फॉर बीइंग विद अस टुडे. आई रियली होप कि आपको ये प्रोग्राम अच्छा लगा होगा. क्वाड्रिलेटरल्स का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा. और इसी के साथ हम अपना मैथ्स का ये प्रोग्राम यहीं समाप्त करते हैं. थोड़ी देर में अपना वेबिनार सीरीज लेकर हाजिर होंगे हम. ई विद्या चैनल्स पर आप हमें देख सकते हैं और साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर भी आप हमें देख सकते हैं. कोई भी सवाल हो तो आप हम तक पहुँचा सकते हैं. इसी के साथ मैं हूँ तन्वी खुराना. आप सभी से मांगूंगी इजाजत. एंड आई रियली होप दैट यू हैव अ ग्रेट डे अहेड. थैंक यू सो मच. Once again, take care. Namaskar.